कफ कफ का क्या मतलब होता है? आज के इस वीडियो में हम समझ लेते हैं। कफ वर्ड का हिंदी अर्थ होता है खांसना, खांसी, आवाज या खकारना। आइए कफ वर्ड को हम कुछ उदाहरण के माध्यम से और भी अच्छे से समझ लेते हैं। हमारा पहला उदाहरण है कवर योर माउथ व्हेन यू कफ। इसका हिंदी मतलब है खांसते समय अपना मुंह ढक ले। आइए दूसरा उदाहरण और देखते हैं। द यंग लेडी हैड बेड कफ। इसका हिंदी मतलब है युवती को बहुत तेज खांसी थी। इस वीडियो को लाइक करें और हिंदी इंग्लिश शब्दों का सीधा सीधा मीनिंग जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन प्रेस करें।